बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर मोहम्मद अयूब पाक चैना मेडिकल होम से मुखातिब खिदमत है। आज हमने जिस टॉपिक पे बात करनी है वो है हिचकी, जिसको इंग्लिश में हिकअप कहते हैं, HICCUP हिकअप। हिचकी कोई बीमारी नहीं, किसी को भी हिचकी हो सकती है और 2 घूंट पानी पीने से ये ठीक हो जाती है। अगर ये शिद्दत अख्तियार कर जाए, मर्ज़ की सूरत अख्तियार करे, तो फिर इसका इलाज कराना पड़ता है। हिचकी मैदा की दीवारों के खिंचाव या मैदा में किसी किस्म की सख्ती का पाया जाना, इससे ये मर्ज़ होता है। अभी हम इसकी वजूहात की तरफ आते हैं। काज़ेज़ ऑफ हिकअप, मैदा के अंदर तेज़ाबियत होगी और पित्ता जो है ये सफ़रा को ज़्यादा प्रोड्यूस करेगा, ज़्यादा बनाएगा और मैदा में ज़्यादा मिकदार में भेजेगा। इससे भी हिचकी हो सकती है। मैदा में सोजश हो जाए तब भी हिचकी हो जाएगी और इसके अंदर गैस बनने लगे मैदा में तो भी हिचकी हो जाती है। अभी हम इसकी इलामात की तरफ आते हैं कि क्या इलामतें पाई जाती हैं। इलामात इसकी साफ वाज़ेह हैं कि मरीज़ जो है हिचकाता हुआ नज़र आएगा और 1 मिनट में 50-60 दफ़ा भी मरीज़ जो है हिचका सकता है। याद रखें कि लड़कों में और ख़ुसूसी तौर पर लड़कियों में हिस्टेरिया का मर्ज़ हो जाए तो उनमें हिचकी पाई जाएगी। हिस्टेरिया एक नफ्सियाती मर्ज़ है। अभी हम इसके इलाज की तरफ आते हैं। टेबलेट हैं ट्राइसिल, 1 गोली रोज़ाना, और लार्जेक्टिल गोलियां हैं, 1 गोली रोज़ाना लें। वस्सलाम। डॉक्टर मोहम्मद अयूब।